Hello everyone, so welcome you all, and today we'll be starting with the fundamental rights. And knowing that it is an important topic for UPSC, so we'll be trying to complete it in 360 degree. Okay, so the very first question of today is that fundamental rights are sacrosanct in nature, true or false? False, they're not sacrosanct. Okay, correct. So they are not sacrosanct in nature. They can be changed as per the requirement. Okay. So Puttaswamy judgment was related to Puttaswamy judgment of 2018 or 19 something was related to with respect to right to privacy. And the question in conclusion was article number 21, that is right to life. And now right to privacy is the part of article 21, that is right to life. Okay, correct. Then after that, philosophy of the constitution is imbibed into? Yes, so the very first thing when we open our the book of constitution, we see the preamble and the philosophy of constitution, and our constitution makers is describing the preamble itself. Okay, so both FI plus DPSP are known as the philosophy of the constitution, and fundamental rights are taken from which constitution? Pretty easy question. Okay, can you please share who has said that sacrosanct wala fact, and the fundamental rights wala we have taken from USS Bill of Rights. So, yeah, it is taken from the US and it is also called as the Magna Carta of the India. Fundamental rights are non-justiciable in nature, true or false? I think this is false. They are justifiable in the nature with respect to Article 32. There can be a writ petition in the High Courts and the Supreme Court. Exactly. So the non-justiciable things are like fundamental duty and DPSP. So they both of them are the non-justiciable in nature. Okay, just anyone can brief about the articles like right to equality, right to religion. They are contained in which to which article? Yes. I would say, par koi aur bhi agar bolna chahe to please go on, please fire. Article 14 is for equality. Article 15 is for discrimination. Okay, I'll just make it bit fast. Okay, we can't wait for long. Just make it fast. If anyone knows, they can continue. Basically, there are six fundamental rights. One is right to equality, which is from 14 to 18. And Article 14 is for equality. And 15 for against discrimination. Provision of discrimination. And 16 for equal opportunity, 17 for abolition of anti-Semitism, and 18 for title, related to title, abolition of titles. And then right to freedom of 19 to 22 articles, eh? Hello? Avaaz nahi aati? Sir, mic, aapki avaaz bahut kam aa rahi hai. Article 19 related to six rights, freedom rights, included speech, expression, assembly, association, all. And then 20 for conviction for offenses, protection against. And 21, right to life and privacy, personal liberty. And 22 for elementary education, 21A for elementary education, and 22 for detention, related to. Your network is not up to the mark. Please check your network, please. Yes, ma'am. Aapke voice bahut break ho rahi hai. Aap thoda sa adjust, please kar lijiye.
तो 21 तक आप बता रहे थे, 21 से वीसी की 21 दिस राइट टू लाइफ एंड पर्सनल लिबर्टी वाला, उसके बाद वीसी भी 21A जो एजुकेशन वाला आया था, आफ्टर दिस 22nd इज विद रिस्पेक्ट टू वो डिटेंशन वाला, 23rd इज विद रिस्पेक्ट टू ह्यूमन फोर्स ह्यूमन लेबर वाला, अपना ह्यूमन बीइंग में ट्रैफिकिंग सॉरी, एंड देन वी सी द 24th वो एम्प्लॉयमेंट ऑफ चिल्ड्रन इन हजार्डस या फिर इन फैक्ट्रीज, देन नेक्स्ट वी सी द 25th ये है इम्पोर्टेंट कि ये फ्रीडम ऑफ कंसाइंस है ना ऑन प्रोपोगेशन ऑफ रिलीजन, देन 26 में है वी सी द मैनेज रिलीजियस अफेयर्स, हाँ 27 में है कि दैट वी पेमेंट ऑफ टैक्सेस फॉर प्रमोशन ऑफ रिलीजन नहीं मांग सकते स्टेट, 29 में वी सी की 28 में वी सी की वो रिलीजियस इंस्ट्रक्शन वाला था, 29 में द फेमस इंटरेस्ट ऑफ माइनॉरिटीज, और 30 में वो अपने एजुकेशन इंस्टीट्यूशंस को मेंटेन कर सकते, एंड द लास्ट इज टू कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडीज आर्टिकल 32, हाँ 32, हाँ इसको तो छोड़ दिया अपन, 31 वो हो गया, 32 रेमेडीज, 33 में भी है एक प्रोविजन है, मार्शल लॉ वाला है शायद 33 में प्रोविजन, किसी को याद आ रहा तो बता दो, 33 में है कि जो फोर्सेस है उनके लिए फंडामेंटल राइट्स की जो है वो एप्लीकेबल नहीं है शायद, मुझे क्लियरली याद नहीं है, बस शायद ये है इसमें जो फंडामेंटल राइट के प्रोविजन है जरूरी नहीं कि जो फोर्सेस है उनके एप्लीकेबल हो उनके केस में, सॉरी मैम आपकी आपकी आवाज बिल्कुल समझ नहीं आ पा रही है, एक तो ब्रेक हो रही है आपकी आवाज, आप थोड़ा सा माइक अगर एयरफोन यूज कर रहे हैं तो एयरफोन यूज कर लीजिए, नेटवर्क प्रॉब्लम रहता है मेरे एरिया में तो, अब ठीक है, हाँ आप बोल दीजिए आप क्या, आर्टिकल 33 में शायद ये प्रोविजन है कि जो आर्म्ड फोर्सेस है उनके लिए जो फंडामेंटल राइट्स हैं जरूरी नहीं कि वो एप्लीकेबल हों, ऐसा कुछ है आर्टिकल 33 में, हाँ यस मैम वही है उसमें कि ना जो पार्लियामेंट है वो उनके फंडामेंटल राइट्स को रिस्ट्रिक्ट कर सकता है, और उसके अंदर हमारे आर्म फोर्सेस पैरामिलिट्री पुलिस फोर्सेस इंटेलिजेंस एजेंसी सब आते हैं, सब आते हैं उसमें, अच्छा आर्टिकल 12 जो है वो क्या है संबंधित है जो प्राइवेट इंस्टीट्यूशंस हैं या वो आ सकते हैं, हाँ वो नहीं तो वित्त किसी गवर्नमेंट के द्वारा, सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट के अकॉर्डिंग प्राइवेट एजेंसी भी आ सकती हैं अगर वो एक्ट कर रही हैं एज अ इंस्ट्रूमेंट ऑफ स्टेट एडमिनिस्ट्रेटिव फंक्शन, करेक्ट मैम करेक्ट, अच्छा तो वो फंडामेंटल राइट्स कौन से हैं जो सिर्फ सिटीजंस को अवेलेबल हैं, 15 में है ट्रस्ट लॉ, 16 उधर लास्ट में 29 30 और बीच में 19, तो 29-30 अपने माइनॉरिटी, 15-16 अपने एम्प्लॉयमेंट और डिस्क्रिमिनेशन, और 19 तो है फ्रीडम ऑफ फोजे फ्रीडम ऑफ स्पीच एंड एक्सप्रेशन, करेक्ट सर करेक्ट सर, रूल ऑफ लॉ का कांसेप्ट किसने दिया था, एवी डाइसी, हाँ करेक्ट, डेविड आईसी ने तीन प्रिंसिपल बताए थे उस, तो तीन प्रिंसिपल बता दो और कौन सा इंडिया में लागू नहीं हो रहा है, इंडिया के कॉन्स्टिट्यूशन के हिसाब से सही नहीं बैठता है वो बता दो, हाँ दो दो ही एप्लीकेबल है ना उसके लिए इंडिया पे, तो आखिरी वाला एप्लीकेबल नहीं था उसका, एक
सुप्रीमेसी ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन है इंडिया में, वहां सुप्रीमेसी ऑफ द पार्लियामेंट चलती है. जो आर्टिकल 19 है उसका जो वो है रिस्ट्रिक्शंस हैं उसमें क्या क्या हैं? सोवरेनिटी, इंटीग्रिटी, सिक्योरिटी और फिर पब्लिक ऑर्डर और ये सब है. अच्छा एक इनमें से ना एक आर्टिकल है जिसमें हेल्थ भी है, उसका रिस्ट्रिक्शन हेल्थ के बेसिस पे भी उसे रिस्ट्रिक्ट कर सकते हैं. वो कौन सा आर्टिकल है? फ्रीडम ऑफ मूवमेंट. अगर कोई मतलब कोई ऐसी डिजीज से एड्स पर्सन है या कोई, तो फिर उनकी फ्रीडम टू मूव मूवमेंट रिस्ट्रिक्ट हो जाएगी. हाँ जी मैम करेक्ट. एक एक और है, मतलब ये तो जैसे आर्टिकल 19 का पार्ट है, एक और है ऐसा आर्टिकल जो हेल्थ के बेसिस पे है जिसमें मतलब पर्टिकुलरली ऐसा लिखा गया. अपने रिलीजन, रिलीजन से रिलेटेड है ना? हाँ जी सर. आर्टिकल 25 है, वो याद रखना कि उसमें जो रिस्ट्रिक्शंस हैं वो है पब्लिक ऑर्डर, मोरालिटी और हेल्थ. तो वही एक ऐसा आर्टिकल है जिसमें अलग से उन्होंने हेल्थ मेंशन किया हुआ है. बाकी सब आर्टिकल्स में वो नॉर्मल है जो भी है उनके अलग अलग, लेकिन हेल्थ सिर्फ इसमें है. अच्छा एबोलिशन ऑफ देवदासीज और स्लेवरी कौन से आर्टिकल में आता है? आर्टिकल 23 जिसमें करेक्ट. और ये प्राइवेट इंडिविजुअल्स पे एप्लीकेबल है या सिर्फ गवर्नमेंट पे? हाँ जी सर करेक्ट. अच्छा हमारे गोल्डन ट्रायंगल वाले आर्टिकल्स कौन से हैं? 14, 19, 21. ओके कौन से केस में आए थे ये बार? कुल्लू केस. सॉरी सर मेनका गांधी केस. हाँ मेनका गांधी. मेनका गांधी से आए थे मैम. मेनका गांधी में उन्होंने कहा था कि अगर एक इनमें से कोई भी एक वॉयलेट होगा तो बाकी दोनों भी वॉयलेट माने जाएंगे. ठीक है मैं चेक कर लेती. आपका क्या क्वेश्चन था सर? आई वाज आस्किंग कि राइट टू प्रॉपर्टी एज अ फंडामेंटल राइट वाज अबॉलिश्ड बाय व्हिच कॉन्स्टिट्यूशन? 44 अमेंडमेंट. हाँ करेक्ट. 44th कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट 1978. एक क्वेश्चन और था कि 9th शेड्यूल टू द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया कब जोड़ा गया था? फर्स्ट अमेंडमेंट 1951. यस एब्सोल्युटली करेक्ट. बताओ कि राइट टू स्ट्राइक क्या फंडामेंटल राइट है? नो राइट टू प्रोटेस्ट इज. यस करेक्ट. Right to strike is not a fundamental right. Right to
प्रोटेस्ट एक्सप्रेशन में आ जाएगा वो, या फिर राइट टू कॉल है हड़ताल और है बंद, क्या ये फंडामेंटल राइट है? नहीं. हाँ करेक्ट, ये भी नहीं है, ये डिस्ट्रप्शन हो जाएगा पब्लिक लाइफ का, इसलिए ये भी नहीं है पार्ट. ठीक है ठीक. अच्छा, माइनॉरिटी कौन से आर्टिकल में डिफाइंड है? माइनॉरिटी डिफाइन ही नहीं है कॉन्स्टिट्यूशन में. हाँ माइनॉरिटीज के लिए कमीशन है, माइनॉरिटीज कमीशन, वो डिफाइन करता है. और छह माइनॉरिटीज है इंडिया में, छह रिलीजियस माइनॉरिटी. एग्जांपल दिया ना, डिफाइन थोड़ी ना क्या. हाँ उन्होंने भी डिफाइन नहीं किया था, उन्होंने भी सिर्फ. एक्चुअली उन्होंने डिफाइन नहीं किया, उन्होंने बता दिया कि ये लोग माइनॉरिटी, रिलीजियस माइनॉरिटी. अच्छा, जो आर्टिकल 29 के अंदर जो माइनॉरिटीज हैं दो, वो कौन कौन सी हैं? एथनिक एंड लिंग्विस्टिक. लिंग्विस्टिक एंड रिलीजियस. लिंग्विस्टिक एंड रिलीजियस. यस यस. हाँ जी करेक्ट. एक है ना आर्टिकल 21 में के अंदर बहुत सारे राइट्स बताए हैं सुप्रीम कोर्ट ने वेरियस जजमेंट्स में, तो जो जो याद आते जा रहे हैं वो बताते जाओ, डिस्कस कर लेते हैं. हाँ, अभी एक न्यूज में था राइट टू बी फॉरगॉटन, ये किस में आएगा? आर्टिकल 21 फॉरगॉटन एक्सप्रेशन में आना चाहिए शायद ये. हाँ ये राइट टू प्राइवेसी का पार्ट है ये, और इसमें था कि कोई इंटरनेट पे कोई इंफॉर्मेशन अवेलेबल है तो उसको डिलीट कराने के लिए, तो ये राइट टू फॉरगॉटन है, तो ये राइट टू प्राइवेसी का पार्ट है और राइट टू प्राइवेसी आर्टिकल 21 का. नाइस नाइस नाइस. और भी किसी को याद आ रहे हो तो बता दो, बहुत सारे राइट्स है इसके अंदर. अच्छा बताओ राइट टू फ्री लीगल एड किसके अंदर आएगा? 21 में है. हां करेक्ट, राइट टू फ्री लीगल एड 21 में. एक है राइट अगेंस्ट हैंड कफिंग, हाथ बांधना. अब ये बताना. हाँ करेक्ट 21. ये बताओ कि राइट अगेंस्ट सॉलिटरी कन्फाइनमेंट. 21. हाँ चलो मैं बता देता हूँ फटाफट. तो राइट टू लिव विद डिग्निटी, क्योंकि उसमें डिग्निटी लिख रखा है. एक राइट टू प्राइवेसी है ना, एक राइट टू हेल्थ ऑफ वर्कर्स, फिर इसके बाद है राइट टू क्लीन एनवायरमेंट, फिर अगेंस्ट सेक्सुअल हेरासमेंट, स्पीडी ट्रायल्स ऑफ अंडर ट्रायल्स, अगेंस्ट क्रूएल पनिशमेंट, अगेंस्ट सॉलिटरी कन्फाइनमेंट, अगेंस्ट हैंड कफिंग, अगेंस्ट डिलेड एग्जीक्यूशन, और आखिरी में ना फ्री लीगल एड. ठीक है, ये वेरियस केसेस के अंतर्गत आए थे इवॉल्व होकर. राइट टू इन्फॉर्मेशन, ये भी इसी का पार्ट बनेगा होम चॉइस के हिसाब से. अच्छा आर्टिकल 20 बताना. हाँ तो उसमें ना दो तीन चीजें टेक्निकल, एक तो उसको बोलते हैं एक्स पोस्ट फैक्टो लॉज, एक बोलते हैं डबल जियो पार्टी, और एक है अगेंस्ट सेल्फ इंक्रिमिनेशन. तो लास्ट वाले में आप अपने खिलाफ जो अपनी गवाही नहीं देंगे, फिर ये है कि डबल जियो पार्टी पार्टी मतलब एक ही कानून के जो आपने उल्लंघन करा है उसके लिए डबल बार पनिशमेंट नहीं देंगे. और पहला सबसे पहला है एक्स पोस्ट फैक्टो, मतलब जो आज की तारीख में जो कानून है वही लागू होगा, रेट्रोस्पेक्टिव कानून लगा नया ला के उसके ऊपर पनिशमेंट नहीं देंगे. हाँ जी सर. अच्छा एक स्टेटमेंट बोल रहा हूँ तो बताना ट्रू या फॉल्स है. द प्रोटेक्शन अगेंस्ट सेल्फ इनक्रिमिनेशन एक्सटेंड्स टू ओनली डॉक्यूमेंट्री एविडेंस एंड नॉट टू ओरल एविडेंस. ट्रू. हाँ दिस कैन बी ट्रू. फॉल्स, दोनों पे अप्लाई होगा. हाँ फॉल्स है, ये दोनों पे होगा, ओरल एविडेंस भी और डॉक्यूमेंट्री एविडेंस दोनों पे एप्लीकेबल. ओके ओके थैंक यू. अच्छा और जो एक्स फैक्टो जो लॉ है वो सिर्फ
सिविल लॉज पे अप्लाई होगा, नॉट ऑन क्रिमिनल लॉज. ट्रू या फॉल्स? फॉल्स. नहीं मतलब हाँ, सिविल सिविल में एक्स हो सकता है लेकिन क्रिमिनल में नहीं हो सकता. सिविल में हो सकता है. हाँ, तो एक चीज याद रखना कि जो सेल्फ इनक्रिमिनेशन है और ये है ना, इनके जो लिमिटेशंस हैं वो सिर्फ क्रिमिनल लॉज पे एप्लीकेबल है, ये सिविल लॉज पे एप्लीकेबल नहीं है. सिविल सिविल हाँ सिविल क्राइम या लॉज जो भी है उस पे. एक क्वेश्चन पूछती हूँ. अकॉर्डिंग टू द मतलब ये जो सेल्फ इनक्रिमिनेशन के अकॉर्डिंग अब हम लाई डिटेक्टर, ब्रेन मैपिंग, नार्को एनालिसिस कैन नॉट बी डन. ट्रू और फॉल्स? कर तो सकते हैं पर वो एविडेंस में नहीं मानेंगे ना शायद उसको. हाँ मतलब इन्वेस्टिगेशन में एड करने के लिए हेल्प कर सकते हैं लेकिन वो बेसिस ऑफ कन्विक्शन नहीं होगी. तो सिर्फ फंडामेंटल राइट्स वाले क्वेश्चन पूछना है क्या इस सेशन में, या फिर थोड़ा एक्सपांड भी कर सकते हैं डीपीएसपी और इधर उधर? हाँ सर पूछो, जो रिलेटेड है वो सब पूछ लो. हाँ ठीक है. एक टर्म है सोवरेनिटी एंड इंटीग्रिटी ऑफ इंडिया, ये कहाँ कहाँ पे मिलता है? फंडामेंटल ड्यूटी और प्रीएम्बल. अच्छा, डिटेंशन का मैक्सिमम पीरियड क्या है आर्टिकल 22 वाले में? 24 आवर्स एक्सक्लूडिंग ड्राइविंग. सॉरी, 3 मंथ्स से विदाउट कंसल्टिंग द बोर्ड लेकिन पार्लियामेंट्री लॉ के बाद फिर हम उसे इंक्रीज कर सकते हैं. नहीं मैं दोबारा बोलता हूँ क्वेश्चन, जो आर्टिकल 22 है हमारा उसमें हमारा डिटेक्शन जो है डिटेंशन जो है वो मैक्सिमम कितने पीरियड का हो सकता है? 24 आवर्स तक होता है जो रेट पेटी होता है उसमें हैवियस कॉर्पस 24 आवर्स तक का होता है, उसमें ट्रैवल टाइम को इंक्लूड नहीं करते हैं. ओके मैम. आर्टिकल 21 से रिलेटेड एक क्वेश्चन है कि आर्टिकल 21 के अंदर ड्यू प्रोसेस ऑफ लॉ फर्स्ट टाइम कौन से केस के अंदर यूज किया गया था? ये मनेका गांधी में हुआ था ना पहले? हाँ जी, मनेका गांधी केस. और ड्यू प्रोसेस ये किस स्टेट में इवॉल्व हुआ था, किस कंट्री में इवॉल्व हुआ था, कोई बताइए? यूएसए. अमेरिकन कॉन्स्टिट्यूशन. यस हाँ करेक्ट. और हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के किस आर्टिकल में लिखा हुआ है ड्यू प्रोसेस के बारे में? 14. एक बार और पूछता हूँ कि कॉन्स्टिट्यूशन के किस आर्टिकल में ड्यू प्रोसेस के बारे में लिखा हुआ है? नहीं कहीं लिखा नहीं है. हाँ करेक्ट. ये याद रखना कि हमारे यहाँ प्रोसीजर इस्टेब्लिश बाय लॉ लिख रखा है पर ड्यू प्रोसेस ये जुडिशियल इन्वेंशन है. करेक्ट. एक है साइंटिफिक टेंपर, ये कॉन्स्टिट्यूशन में कहाँ लिखा हुआ है? फंडामेंटल ड्यूटी में है. और इसी से रिलेटेड कुछ फंड डीपीएसपी में भी है क्या? ठीक है मैं बता रहा हूँ.
राइट टू इंटरनेट कौन से आर्टिकल का पार्ट है अंडर फंडामेंटल राइट्स? 21 प्लीज रिपीट. राइट टू इंटरनेट फॉर्म्स व्हिच पार्ट ऑफ आर्टिकल 19 इंटरप्रेट इंटरनेट. हेलो, इट्स पार्ट ऑफ आर्टिकल 19 प्लस 3 आई थिंक. ये सुप्रीम कोर्ट जजमेंट में आया था व्हेन देयर वाज नो इंटरनेट सर्विसेज अवेलेबल टू जम्मू कश्मीर ड्यूरिंग 2019 एंड देन आफ्टरवर्ड्स आल्सो. तो इट वाज पार्ट ऑफ दैट कि उनके लाइवलीहुड और उस पर फर्क पड़ रहा था ड्यू टू नॉन अवेलेबिलिटी ऑफ इंटरनेट आल्सो. किस फंडामेंटल राइट में आता है रिजर्वेशन? 15 और 16 आर्टिकल 29 में हम जो मेजोरिटी में जो ग्रुप है उन्हें भी इंक्लूड कर सकते हैं. यस और नो? यस both are included, whereas article 30 includes only minorities. Right. Section of citizens लिखा हुआ है उसमें, तो फिर उसमें हम मतलब majority को भी use कर सकते हैं. Okay, I'll just complete this chapter first because we have many more chapters to discuss. So if anything, any PYQs anyone want to, I'll just complete it soon. अच्छा, इसी से related जो थे article 29-30 से related एक PYQ था, उसमें ये 15 point program था. तो ये क्या चीज है और किस से related है? ये जिन्ना वाला था क्या? 15 minorities. 15 point program is related to minorities and शायद ये 2000 में आया था, 2000 में ये enact हुआ था. So it is for minorities के interest को uplift करने के लिए. हाँ, तो उसमें मतलब ऐसा पूछा गया था question कि if in India if a religious community is given the status of national minority, what special advantages it is entitled to? फर्स्ट स्टेटमेंट थी इट कैन एस्टैब्लिश एंड एडमिनिस्टर एक्सक्लूसिव एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस. सेकंड स्टेटमेंट थी द प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया ऑटोमेटिकली नॉमिनेट्स अ रिप्रेजेंटेटिव ऑफ द कम्युनिटी टू द लोकसभा. और थर्ड स्टेटमेंट थी इट कैन डिराइव बेनिफिट्स फ्रॉम द प्राइम मिनिस्टर्स 15 पॉइंट प्रोग्राम. हाँ, तो सेकंड वाली स्टेटमेंट जो है प्रेसिडेंट ऐसे डायरेक्टली नॉमिनेट नहीं कर सकते, वो गलत हो जाएगी, और बाकी दोनों स्टेटमेंट सही है. हाँ, एक पॉइंट में जो पूछ रहा था ना साइंटिफिक टेंपर वाला, वो नेटवर्क के कारण में चले गया था. तो मेरा क्वेश्चन था, फिर से रिपीट कर देता हूँ, कि साइंटिफिक टेंपर तो अपने फंडामेंटल ड्यूटीज में लिख रखा है, DPSP में भी साइंटिफिक के बारे में कुछ लिखा है क्या? नो, DPSP में नहीं मेंशन. हाँ, तो मतलब मैं थोड़ा सा करेक्ट करता हूँ, उसमें है ना साइंटिफिक लाइंस पे एग्रीकल्चर और एनिमल हस्बेंड्री को लाना है, ये हमारा DPSP है, आर्टिकल 48 में लिख रखा है. तो ये याद रखना इंपॉर्टेंट है कि साइंटिफिक पूरा पढ़ देता हूँ, टू ऑर्गेनाइज एग्रीकल्चर एंड एनिमल हस्बेंड्री ऑन मॉडर्न एंड साइंटिफिक लाइंस. ये स्टेट का काम है ना, साइंटिफिक टेंपर इज इन द फंडामेंटल ड्यूटीज. अच्छा, एक क्वेश्चन बोलता हूँ,
वन ऑफ द इम्प्लीकेशंस ऑफ इक्वालिटी इन सोसाइटी इज द एब्सेंस ऑफ ऑप्शंस है प्रिविलेजेस रिस्ट्रेंट्स कंपटीशन और आइडियोलॉजी. क्वेश्चन है वन ऑफ द इम्प्लीकेशंस ऑफ इक्वालिटी इन द सोसाइटी इज एब्सेंस ऑफ प्रिविलेजेस एक स्टेटमेंट है इन केस ऑफ द एनफोर्समेंट ऑफ द फंडामेंटल राइट्स द ज्यूरिसडिक्शन ऑफ द सुप्रीम कोर्ट इज ओरिजिनल एंड एक्सक्लूसिव. ट्रू या फॉल्स? ओरिजिनल एंड एक्सक्लूसिव. तो एक्सक्लूसिव तो नहीं है उसका क्योंकि रेट पिटीशन हाई कोर्ट में होती है और ओरिजिनल है या नहीं दिस आई कांट कमेंट. आप इसका आंसर ओके. तो जो सुप्रीम कोर्ट होती है सुप्रीम कोर्ट जो होती है सुप्रीम कोर्ट अंडर आर्टिकल 32 प्लीज म्यूट योरसेल्फ हु आर नॉट स्पीकिंग जस्ट म्यूट योरसेल्फ. ओके थैंक यू. सो सुप्रीम कोर्ट एंड हाई कोर्ट बोथ ऑफ देम एक्सरसाइज द रिट ज्यूरिसडिक्शन. सुप्रीम कोर्ट अंडर 32 हाई कोर्ट अंडर 226. सो द क्वेश्चन वाज कि जो सुप्रीम कोर्ट होता है उसका रिट्स को लेके जो ज्यूरिसडिक्शन होता है दैट इज ओरिजिनल एज वेल एज एक्सक्लूसिव. ठीक है तो ओरिजिनल का मतलब होता है कि आप हाई कोर्ट में बिना अपील किए यू कैन मूव टुवर्ड्स द सुप्रीम कोर्ट. तो यस यू कैन, मतलब उसमें आपको हाई कोर्ट को जाने की जरूरत नहीं है बिकॉज सुप्रीम कोर्ट के पास भी होता है. सेकंड इज एक्सक्लूसिव. तो एक्सक्लूसिव नहीं होता है, एक्सक्लूसिव तब होता है जब एक जो चीज है वो सिर्फ एक ही कर सकता. मतलब कि फॉर एग्जाम्पल अगर रिट ज्यूरिसडिक्शन सिर्फ सुप्रीम कोर्ट के पास ही होता, हाई कोर्ट के पास नहीं होता, सो इन दैट केस इट वुड हैव बीन द एक्सक्लूसिव वाला पोर्शन. बट अब इस केस में ओरिजिनल होता है, एक्सक्लूसिव नहीं होता. दिस इज ऑल. हाँ जी मैम. अच्छा हाई कोर्ट वाला कौन सा आर्टिकल है जिससे वो रिट को ले सकते हैं? 226. और ये ओरिजिनल ज्यूरिसडिक्शन कौन सा आर्टिकल है? 131. सुप्रीम कोर्ट का जो ओरिजिनल ज्यूरिसडिक्शन है वो 131 है और जो रिट ज्यूरिसडिक्शन है वो 32 है. करेक्ट. ये कौन से एग्जाम का पीवाईक्यू था और ईयर बता दोगे क्या? ये पीवाईक्यू नहीं था, मतलब है इम्पोर्टेंट है लेकिन पीवाईक्यू नहीं था. वैसे ओरिजिनल ज्यूरिसडिक्शन बहुत बार आया है पीवाईक्यू में तो ये चीज याद रखना है कि सुप्रीम कोर्ट के ओरिजिनल ज्यूरिसडिक्शन किस किस चीज पे एप्लीकेबल है. एक तो फंडामेंटल राइट्स है और बहुत सारे हैं, मतलब उसमें से एक इंटर स्टेट काउंसिल वो नहीं होता. जो रिवर डिस्प्यूट्स है ना वो पहले ओरिजिनल ज्यूरिसडिक्शन में आते थे, वो रिमूव कर दिए वहां से. ओके सो नाउ स्टेटमेंट जस्ट ट्राई आंसरिंग की दैट स्टेटमेंट इज ट्रू और फॉल्स. ओके सो द वेरी फर्स्ट स्टेटमेंट इज द राइट टू अनटचेबिलिटी फॉल्स अंडर द राइट टू फ्रीडम. ट्रू और फॉल्स? ओनली जस्ट टेल मी ट्रू और फॉल्स. एंड फॉल्स. ओके बाय. सो बिकॉज द राइट टू अनटचेबिलिटी आर्टिकल 17 which is under the right to equality. Okay, the second question is fundamental rights are only available against the state. True or false? False. False. Okay, so the answer is false. These rights, some of them are also available against the private individual as well as state. The very next question is the conservation, please mute yourself. Thank you. Okay, so the right to abolition of the titles will come under the article number 29. True or false? False. Separate article for this.
So the answer is false. It will come under Article 18. The next question is, fundamental rights are absolute in nature. True or false? False. False. They can be amended. So the answer is false. The right, the fundamental rights are qualified but not so absolute in nature. The next question is, right to equality will come under Article number 15. True or false? True. False. Article 14. Equality mein four rights hai na. Exactly. Okay. So right to equality will comprise of the Article 14 to 18. But if the question is equality before law, then it would be specifically 14. Okay. The equal protection of law is taken from the Japanese Constitution. True or false? False. Taken from American. So the statement is false. Equal protection for law is taken from the USA Constitution. Okay. The next statement is fundamental rights and DPSP both are justiciable in nature. True, false? False. This is also false. False. Only fundamental rights. So the answer is false. Fundamental rights are justiciable, whereas DPSP are not justiciable in nature. The next statement is fundamental rights strives to bring the welfare state. True, false? False. False. The DPSP strives to make a welfare state. Anyone else want to try this answer? Manjusha, Sanki, anyone would like to answer? Okay, so the answer is false again. The fundamental rights strive to bring the individualism. ठीक है, जो fundamental rights होते हैं वो individual के rights को promote करते हैं, whereas DPSP focuses upon the welfare state. Community के जो interest होते हैं वो उनको promote करते हैं. Okay. The next question is Article 29 will come under right to freedom. True or false? False. False. Okay, so it is false. Then what would be the explanation for the same? Yeah, right, nine languages, minority come. Yeah. Okay, now anything left in fundamental rights, including the P by Qs? Habeas corpus jo hai, wo, is only available against state. True or false? False. Against all. Haan, correct. Private individuals ke liye bhi hai. एक और क्वेश्चन है हैबियस कॉर्पस का, इज दिस अवेलेबल अगेंस्ट द आर्म्ड फोर्सेस? फॉल्स नो, दिस हैबियस कॉर्पस इज आल्सो अवेलेबल अगेंस्ट द आर्म्ड फोर्सेस आल्सो. रिमेंबर दैट केस वेयर आर मिलिट्री पर्सनल पोस्टेड अ वीडियो ऑफ हिज फूड एंड देन हिज वाइफ called for the habeas corpus in the Delhi High Court. So this is also available against the armed forces. Okay, sir. Acha, ek statement hai jo prohibition hai. Prohibition jo writ hai wo is issued only against judicial and administrative authorities. False. Haan, correct. Ye sirf only judicial or quasi judicial authorities ke liye upar issue ho sakti hai.
तो इसके एक्सेप्शंस हैं ये एडमिनिस्ट्रेटिव, लेजिस्लेटिव और प्राइवेट इंडिविजुअल्स, इनके ऊपर इशू नहीं हो सकते। एक क्वेश्चन है, अगर एक 10 इयर्स का अगर कोई चाइल्ड को फोर्स कर रहे हैं क्रैकर फैक्ट्री में वर्क करने के लिए, तो उसके कौन कौन से आर्टिकल्स वायलेट हो रहे हैं फंडामेंटल राइट्स के? सबसे पहले तो उसका राइट टू लाइफ अबॉलिश हो रहा है, ठीक है। फिर एक वो है जिसमें हम फोर्स लेबर बोलते हैं, या फिर जो 23rd में आ जाता है वो। फिर एक है अपना एम्प्लॉयमेंट वाला, ये तीन तो अभी याद हो रहे। इसमें आर्टिकल 21 राइट टू लाइफ, फिर आर्टिकल 21A राइट टू एजुकेशन, क्योंकि वो एजुकेशन ले पाएगा, आर्टिकल 23 फोर्स लेबर, और आर्टिकल 19 का फ्रीडम ऑफ ऑक्यूपेशन, ये सब वायलेट होगा। हाँ, और एक तो आपने शायद मिस ही कर दिया ना, 24 वाला प्रोहिबिशन ऑफ एम्प्लॉयमेंट ऑफ चिल्ड्रन इन फैक्ट्रीज। हाँ, आर्टिकल 20। इन्होंने पेपर फैक्ट्री की बात की ना, वो शायद हैज़ार्डस एम्प्लॉयमेंट नहीं है, तो वो रिस्ट्रिक्टेड नहीं है वहाँ पे। ट्रैकर की फैक्ट्री है ना।